नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। ये जो अभी आप प्रोडक्ट देख रहे हो किम बायो, और दूसरा प्रोडक्ट मैं आपको अभी दिखाता हूँ। ये है दोस्तों हमारा टाइलोसिन और ये किम बायो। पहले हम 2 दिन ये टाइलोसिन चलाने वाले हैं। 20 दिन के हमारे चिक्स हुए हैं और ये 2 पाउच हम टाइलोसिन का बाजार से लेकर आए हैं। 2 दिन पहले ये टाइलोसिन हम चलाने वाले हैं। उसके बाद ये किम बायो जो आप अभी देख रहे हो, ये एक तरह का प्रोबायोटिक है। ये उसके बाद हम टाइलोसिन के बाद ये चलाने वाले हैं किम बायो प्रोबायोटिक। अपने फार्म के अंदर अगर किसी भी तरह का आवाज़ आ रहा है, छींक का आवाज़ आ रहा है, ये सर्दी का है, ये गीली पोटी गीली आ रही है, तो आप भी ये किम बायो का इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रोबायोटिक और टाइलोसिन, पहले 2 दिन टाइलोसिन दे और उसके बाद ये किम बायो जो अभी प्रोबायोटिक है वो चला सकते हैं। किम बायो का प्रोबायोटिक का काम ये होता है दोस्तों कि अगर आपका FCR में अगर कोई गड़बड़ी है, पीछे चल रहा है और आपका बॉडी वेट भी अगर थोड़ा पीछे चल रहा है, तो ये सेट कर देगा आपका किम बायो। इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा होता है दोस्तों। प्रोबायोटिक का काम होता है कि अंदर पेट के अंदर जो अच्छा बैक्टीरिया इसको सपोर्ट करता है, और ये गीली पोटी है जो आपका, उसमें भी मदद करता है। अगर किसी भी तरीक़े का आप वैक्सीन करते हो, वैक्सीन के बाद भी ये इसको देना अच्छा रहता है। किम बायो का प्रोबायोटिक है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, शेयर करना, लाइक करना। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में।